ये है दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा उड़ने वाला पक्षी। मिलिए कॉन्डोर से, जो लोगों को पहले आराम से सेल्फी देता है बिना नखरे किए, और जैसे ही फोटो खींच ली तो भाई ये तो पैसे मांगता है। वेल, जो असली कॉन्डोर है वो इतना भी मासूम नहीं है। ये इतना बड़ा है कि लगभग 5 फीट ऊंचा और 10 फीट लंबे पंख होते हैं। ज्यादातर ये मरे हुए जानवर ही खाते हैं, जिंदा शिकार कम करते हैं। और हाँ, आसमान में 18,000 फीट की ऊंचाई तक उड़ते हैं। मतलब अगर तुम स्काई डाइविंग कर रहे हो तो अचानक बगल से ये निकल सकता है। कुछ लोग कहते हैं कि कॉन्डोर इंसानों का एहसान मानता है, रिहा करने पर पीछे मुड़ मुड़ के देखता है। लेकिन सच्चाई कुछ और है। ये खड़े होकर उड़ ही नहीं सकते, क्योंकि इसका वजन 35 पाउंड से भी ज्यादा होता है और पीछे मुड़कर देखना बस हवा का